आदमी गलती से इसके सिर पर मार दे तो क्या होगा। दरअसल यह दोनों पुराने तरीके से मोची बनाने के लिए ऑनलाइन वायरल हो गए हैं। एक चावल को कूटता है जबकि दूसरा उसे पलटता है। देखने में तो यह बहुत शानदार लगता है, लेकिन यह काम बहुत खतरनाक भी है क्योंकि जरा सी गलती से बड़ा एक्सीडेंट हो सकता है। एक दिन आखिर वही हुआ जिसका डर था और उसे देखकर आप भी हैरान हो जाओगे। मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर मेरा पप्पी क्यूट है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और इस बेचारे पप्पी को देखो, वो ठंड में भूखा है और कोई उसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि ये बिल्ली बच सके। तो अब देखो, एक दिन यही हुआ।